तो अपने चैनल पे आप लोगों में प्रणाम करता हूँ। जो भी हमारा वीडियो देखते हैं उनको अच्छा लगता है, उनको भी प्रणाम करता हूँ। देखिए, हम अपने चैनल पे कॉन्टेक्ट हर प्रकार का ला कर रखते हैं। मान लीजिए जिस दवा का से रिलेटेड, रेलवे रिलेटेड ये वीडियो बनाता हूँ, और जो भी हमको कॉन्टेक्ट अच्छा लगता है मैं अपने चैनल पर प्रोवाइड करता हूँ। देखिए, मैंने कल बॉडी रिच पे बनाया था, अच्छे खासे व्यूज आ गए हैं। तो अपने चैनल का माध्यम यही है बनाने का कि लोगों तक पहुंचाया जाए। तो मैं खांसी का सिरप है, जितना भी पुराना खांसी हो उस दवा से ठीक हो जाता है। तो कृपया आप लोग इस वीडियो को मजाक में ना समझिएगा, और मैं ये बताना चाहता हूँ कि आप भी उसे खरीद सकते हैं। मैं उस सिरप को दिखाना चाहूँगा। तो आप लोग प्लीज़ हमारे चैनल पर बने रहें और लाइक और सब्सक्राइब चैनल जरूर कर दें। और मैं ये बताना चाहूँगा कि वो देख लीजिए कौन सा सिरप है। यहाँ पर ध्यान से देख लीजिए, नहीं दिखाई दे रहा हो तो यहाँ से ध्यान से देख लीजिए। कफ ड्रायल इसका नाम है, ठीक है। बहुत बढ़िया अच्छी दवा, ये बहुत अच्छा काम करता है। 2 ढक्कन सुबह में, 2 ढक्कन शाम को लेना चाहिए। कितना भी पुरान खांसी हो उससे छूट जाता है। और अगर नहीं हो तो आप डॉक्टर परामर्श ले सकते हैं। मान लीजिए आप डॉक्टर से परामर्श लेंगे तो आपको ठीक रहेगा। मान लीजिए हमारे कहने से तो होगा नहीं, मगर हम 2 ढक्कन सुबह में, 2 ढक्कन शाम को लेते हैं, या अपने अनुसार ले सकते हैं। तो आइए इसकी MRP की बात कर लेते हैं। तो इसकी MRP 80 रुपये है, मगर देखिए मैंने थोक में 20 रुपये खरीद कर लाया है मैं, क्योंकि मैं भी जो दवा खरीदता हूँ जो डॉक्टर लिखते हैं, तो मैं वो थोक मंडी में चला जाता हूँ, वहाँ से परचेस कर लेता हूँ। देख लीजिए 80 रुपये यहाँ पर लिखा हुआ है, ध्यान से देख लीजिए 80 होगा, ठीक है। अगर दिखाई नहीं दे रहा 80 देख लीजिए 80 होगा। मगर देखिए मैंने 20 रुपये का ये परचेस किया हूँ। 2 ठो लाया था 40 रुपये का। अब बहुत खांसी में बहुत आराम हो गया था। और मैं यही अपने चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूँ कि आप लोग इसको ज़रूर यूज करें, और कोई चीज़ से परेशानी हो तो। और चैनल का बनाने का माध्यम यही है, आप इसे ध्यान से देख लीजिएगा। तो आप लोग को मैं अपने चैनल पर बस यही कहूँगा, ये वीडियो बनाने का माध्यम है कि ये बहुत अच्छी खांसी की दवा है, आप इसे ज़रूर यूज करें। मैं इसका स्पॉन्सर ना लिया हूँ ना, ये वीडियो बनाने का माध्यम है, बस ये बना रहा हूँ अपने चैनल पर। कॉन्टेक्ट अच्छा लगा तो बना रहा हूँ। और मैं जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं मैं उनको प्रणाम करता हूँ। और कोई वीडियो से नए में मिलूँगा नए कंटेंट के साथ। धन्यवाद।